कफ सिरप सहित निद बटिका मिश्रण कर बिक्री करुला अभियुक्त लेफ्रीपड़ा थाना खुटमुंडा बसस्टाण्ड छकरे माड़ी बसला पुलिस विशाल मुंडा नामक युवक को गिरफ कर गिरफ विशाल घर लेफ्रीपड़ा थाना बेलसरा बुड़ाबाहल बोली सूचना मिली। एक कार सहित कफ सिरप निद बटिका मिश्रण घोलुवा जार्किन सहित नगद 600 टंका मोबाइल फोन मध्य जबत करा जायछि। कफ सिरप सहित निद बटिका मिश्रण कर बिक्री करुला अभियुक्त लेफ्रीपड़ा थाना खुटमुंडा बसस्टाण्ड छकरे माड़ी बसला पुलिस विशाल मुंडा नामक युवक को गिरफ कर गिरफ विशाल घर लेफ्रीपड़ा थाना बेलसरा बुड़ाबाहल बोली सूचना मिली। एक कार सहित कफ सिरप निद बटिका मिश्रण घोलुवा जार्किन सहित नगद 600 टंका मोबाइल फोन मध्य जबत करा जायछि।